कि सुबह उठे हैं तो देखिए बारिशें हो रहा है। राधे राधे। आज आपको दिखाते हैं, क्या दिखाएं आपको, का डेली का मेरा रूटीन क्या है आप लोग तो जान ही रहे हैं कि कहाँ हम जाते थे सुबह उठते के साथ। रात से ही जहाँ तक हमको लग रहा है, रात में ही लाइट कटी थी, हमको लगा कि मतलब वो ना हो कहीं बारिश होगी। क्या कहें आप, किस टाइम से ये तो हम नहीं जानते, लेकिन मेरा नींद जब से खुला है ना, हम बाहर निकले हैं तो देख रहे हैं बारिश हो रहा है, तो यही सोचे कि आप लोग को भी दिखा देते हैं। और मौसम तो बहुत मस्त है, आप लोग देख लीजिए। चारों तरफ आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इधर देखिए गांव के साइड है, इधर तो हम छत पे है। और इस टाइप का बारिश में अलग ही मजा रहता है, तो देख लीजिए। और इधर से बारिश हो रहा है और फ्रेश फ्रेश होते हैं, और ऐसे तो रूटीन मेरा प्रभावित हो ही गया है, लेकिन क्या करें, मजा भी आ रहा है।